घरों में अमेरिका पहाड़ में तो हमारे सिलेंडर नाम की हम चीज जानते ही नहीं थे, सब जगह भरे रहते। मैं तो अभी 2014 के इलेक्शन में गया था तिरपाली सैंड, तो तिरपाली सैंड में जो माइक्रो ऑब्जर्वर की ड्यूटी में गया था, तो आई फाउंड दैट द होल किचन, तो होटल का किचन था उसके ऊपर जो वो था गुच्छत्ता जिसे बोलते हैं, वो पूरा लकड़ी से भरा हुआ, लकड़ियां पे, वो लकड़ियों में अभी भी चल रहे थे 2014 की बात बता रहा हूं, ठीक है। तो पर हम इनके बारे में जानते नहीं थे। दे बिकेम द इंपॉर्टेंट इश्यू ओनली व्हेन दे वर ग्लोबली प्रेजेंटेड इन द एकेडमिक राइटिंग, इन द राइटिंग कोर्स, व्हेन इट वाज रिटन, व्हेन द रिपोर्ट्स केम, व्हेन द एनालिसिस वाज डन, देन दे बिकेम द हॉट टॉपिक। इट इज द राइटिंग, अगेन द सेम थिंग, नॉलेज शेयरिंग, अवर शेयरिंग नॉलेज इज अवर प्राइम ड्यूटी। नाउ मूविंग टू, नाउ आई विल मूव टू हाउ एकेडमिक राइटिंग इज डिफरेंट फ्रॉम सिंपल राइटिंग, व्हाट आर द टाइप्स ऑफ एकेडमिक राइटिंग, व्हाट आर द बेसिक ग्रेड्स रिक्वायर्ड फॉर एकेडमिक राइटिंग, व्हेन टू लर्न एंड फॉर टैक्यूलेटिव। यू नो, सो लाइफ इज नो वे व्हाट्स आर सेइंग एंड लाइफ इज नाउ हियर। वन थिंग साउंड्स pessimistic and other thing is optimistic. It's about playing with the words. एक चीज से आप चूके तो स्वजन से स्वजन हो जाते। हिंदी में हिंदी का ज्ञान थोड़ा हमारे यहाँ दिक्कत, थोड़ा कुछ फैशन भी हो गया, आई एम नॉट कम्फर्टेबल विद हिंदी, हिंदी प्रोफेसर यूज टू से, संस्कृत के प्रोफेसर हमारे यहाँ कहने में थोड़ा वो कहते नहीं, आई एम नॉट कम्फर्टेबल इन हिंदी, आई डोंट नो वाई, बट pessimistic and optimistic. Primary proper writing can change the scenario of the thought processing. Thought process, ये process, ये जो processor है ना, ये जब तक fast नहीं है तब तक आप किसी भी processor पे काम कर लो, चाहे quad core पे करो, चाहे Intel पे करो, चाहे Core i3 पे करो, ये processor slow है ना, कोई भी processor आपके सामने रख देंगे नहीं चलेगा। Like writing और scientific writing में अंतर बताने की कोशिश कर रहा हूँ। Mango है juicy fruit. When we say scientifically or academic writing, juicy stone. Fruit from numerous species of tropical trees belonging to the flowering plant genus Mangifera, cultivated mostly for their edible fruits. We present it in technical terms, with foolproof terms, without any doubt. Okay. He was doing MBA, or scientifically or technically we say he was learning strategic management skills in order to update himself from School of Management of Harvard. We don't leave anything when we are in the academic time. It's different. Guess how? Try to give the words to the difference. You will answer day after going through these types of academic writing. Types, it may be anything, you know, it may be an essay, maybe a passage, dissertation, thesis, research, review article, short notes, books, abstract, digital writing, OER. Even if you are writing a blog in Facebook, it's a writing. It may be an academic writing also if you use it for academic purpose. It may be an academic writing. Now, basic traits of academic writing. Now, moving to the basic traits of academic writing. First thing is clarity. Be clear in communicating your idea to the reader. You cannot be vague. आप किसी तरह का vague comment नहीं कर सकते. Academic writing means you will have to be very, very crystal clear. When you are reporting the thing, completeness, each communication should be complete in totality. Logically, the logic must be there. Without logic, it's gup. वो केवल जो है boasting हो गई या beating about the bush है, अगर logic नहीं है। Technicality, obviously, technical terms. Each and every profession has the technical term. We use the terms, legal terms and the Greek terms like prima facie, modus operandi. No, in law, it's very common to use those things. However, in modern English, we are also using the Greek, that Latin terms and Greek terms. Sequencing, for smooth transition from one point to the next point. Cohesiveness से बोलते हैं. Cohesiveness means one thing should be sticking to another thing. ऐसा नहीं होगा कि अगली लाइन, अब पहली लाइन पढ़ते पढ़ते आपको ये पता होना चाहिए कि दूसरी लाइन क्या आने वाली. दूसरी लाइन के बाद आपको it should be self-answering, self-explainable. ऐसा नहीं लगना चाहिए यहाँ तक बात भी इधर पहुंचे अचानक से आपने जंप कर दिया टॉपिक में, दैट इज कॉल्ड कोहेसिवनेस. आप पढ़ें इस चीज को, कोहेसिवनेस, आई विल नॉट बी एबल टू कवर इन टुडे डिटेल ऑफ कोहेसिवनेस, बट इसको जरूर पढ़ें, ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेट है जिसे कहते हैं लच्छेदार बनाना. एकेडमिक राइटिंग को जो पेपर, जो अच्छे पेपर होते हैं ना, उसमें
कॉम्प्लेक्स इंग्लिश नहीं होती, ये गलत फहमी में कभी मत रहिए, मैं आऊंगा इस चीज पे भी, इट शुड बी सिंपल एनफ। नो, सबसे बड़ा टफ काम क्या होता है, किसी चीज को सिंपल बनाना, सबसे बड़ा कॉम्प्लेक्स वर्क होता है किसी चीज को सिंपल बनाना, सिंप्लीफाई करना, एंड दैट इज द बिगेस्ट वर्क। एंड उस सिंप्लिसिटी के पीछे जाने पे जो टीचर सक्सेसफुल होता है वही इफेक्टिव टीचर कहलाता है शिक्षक के नजरों में। अगर मैं कॉम्प्लेक्स वर्क को यूज करूंगा, आई कैन यूज वेरी फैंटास्टिक इंग्लिश एंड वेरी फ्लुएंट इंग्लिश, आई थिंक 200 वर्ड्स पर मिनट और 250 वर्ड्स पर मिनट आई कैन टॉक, नो प्रॉब्लम एट ऑल, बट व्हाट्स द यूज, एम आई हियर टू गिव द माय प्रोफिशिएंसी टेस्ट इन इंग्लिश, एम आई हियर टू पास द टॉफल। भैया हम अपने क्लास फोर के साथ बात करते हैं, उसके साथ बोलते हैं ब्रिंग मी वन ग्लास ऑफ वाटर, वो कहेगा बगले, यू विल हैव टू स्पीक इन हिज ओन लैंग्वेज। है हमारे यहाँ, हमारे से कितने लोग जो अपनी टेबल को स्टाफ करते हैं, 6-6 लोग स्टाफ में रहते हैं तब से। देखिए वो आपका वो ट्यूनिंग, मैंने कहा ना हर एक व्यक्ति के साथ, मैं बड़ा नहीं हूं वैसे इतना बोलने के लिए, पर मेरे को जो मेरा परसेप्शन है, मेरी आदत है, मैं किसी के साथ बोलता हूँ तो उसकी लैंग्वेज में बोलता हूँ, उसके लेवल पे ही बोलता हूँ। व्हेन आई यूज्ड टू टॉक विद माइनॉरिटी स्टाफ, आई यूज्ड टू टीच इन गढ़वाली, नो प्रॉब्लम एट ऑल, और ये भी नहीं हेजिटेट करता कि मेरे स्टूडेंट मुझे देखें, मेरी मदर टंग है यार, व्हाट्स द प्रॉब्लम, आई एम प्राउड ऑफ बीइंग ए गढ़वाली, सो व्हाट्स द यूज। अगर मेरी मदर टंग खत्म हो जाएगी तो मेरा तो कल्चर खत्म हो रहा है भाई, मुझे अपने कल्चर की चिंता, बाहर में जाए अंग्रेज तो 200 साल वाले, वो किस मूवी में था, हाफ गर्लफ्रेंड में, वो डायलॉग है उसका, वो बोलता है कि तुम्हें उसकी चिंता है जो 200 साल पहले, बहुत अच्छा डायलॉग लगा मुझे उसमें, कि उसने बहुत सटीक बोला कि 200 साल जिन्होंने जिसकी हमने गुलामी करी उसकी उनके देश की भाषा की तुम्हें चिंता है कि वो नहीं आती है, और जिसकी चिंता होनी चाहिए वो चिंता तुम्हें है नहीं, तो हमारे दिमाग में वो होनी चाहिए। सीक्वेंसिंग के बाद हम अनएम्बिग्युटी, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट, एम्बिग्युटी ना आए किसी चीज, इट शुड बी द क्लियर क्लैरिटी तो है, अनएम्बिग्युटी, कई वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको एम्बिग्युस हो सकते हैं, यू विल हैव टू बी वेरी वेरी क्लियर दैट यू आर नॉट गिविंग द मैसेज, रॉन्ग मैसेज। एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, रीडर फ्रेंडलीनेस, देखिए भाई बना किसने रहे चीज, मैंने फिर वही अपनी विद्वता का प्रदर्शन करने के लिए, नहीं किसके लिए बना रहे, रीडर के लिए बना रहे, तो भैया उस रीडर के रीडर फ्रेंडलीनेस बनाइए उसको, ताकि वो देखते ही समझ जाए। कभी भी अपना पेपर आप जब बनाए ना, तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, अपने सब्जेक्ट के अलावा जब हम चेक करने के लिए देते हैं, वैसे आदत डाली, कई लोग नहीं देते हैं, वैसे मेरी आदत है, मैं तो हमेशा देता हूँ, और किसी बिना अपने सब्जेक्ट के अलावा दूसरे सब्जेक्ट वाले से पढ़ा के देखिए क्या वो भी समझ पा रहा है, इट मीन यू आर सक्सेसफुल इन राइटिंग, की है तभी वो समझ में आएगी जी। नाउ लर्निंग एकेडमिक राइटिंग ऑन टाइम, मोस्ट ऑफ अस डोंट अंडरस्टैंड द रिक्वायरमेंट ऑफ एकेडमिक राइटिंग इन टाइम, ज्यादातर ऐसा होता है कि हम लोग समय पर नहीं समझते, तो हमारी आदत भी है, जब तक हमें डंडा नहीं होता हम काम करते ही नहीं है, दिक्कत तो यह, बहुत कम लोग ऐसे हैं जो एंथुसियास्टिकली लिखते हैं, एंथुसियाज्म जैसे मैंने बताया 9 कैरेक्टर्स ऑफ गुरु में एंथुसियाज्म बहुत इंपॉर्टेंट, जो चीज हम एंथुसियाज्म में करते हैं वो निखर के आती है, बाकी तो अनमने मन से जो करेंगे करने को तो जी हो जाती है हर चीजें, इलेक्शन जो भी हम करते हैं कौन खुशी खुशी करता है, इलेक्शन हो ही जाते हैं कोई नहीं करता खुशी खुशी, जो हमको करवाता रिटर्निंग ऑफिसर वो भी रो गा रहा था, देखो जी मुझे भी करना है आपको भी करना पड़ेगा, रो गा के बोलता है बेचारा, करना तो पड़ेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में तो वो बोलेगा जनगणना, पशुगणना, बाल गणना करनी तो भी करनी तो पड़ेगी, हंसो चाहे हंस के करो चाहे रोके करो, इसलिए बोलता है इसलिए हंस के कर लो, दैट काइंड ऑफ थिंग, एंथुसियाज्म जिस चीज में होगा वो चीज 100% अच्छी निकलती, इट डिलेस अवर प्रोफेशनल ग्रोथ एंड डिमोटिवेट अस, डिलेज अवर प्रोफेशनल ग्रोथ, जितना देर में आप एकेडमिक राइटिंग सीखेंगे उतनी देर आपका डिले हो जाएगा प्रोफेशनल एकेडमिक। Writing wrong or making mistake in academic writing is considered as ethical crime. शब्दों से खिलवाड़ करना बहुत खतरनाक होता है, और अब तो ये academic integrity के जो प्लैगरिज का रूल है उसमें क्राइम भी है, पनिशेबल ऑफेंस, कॉग्निजेबल ऑफेंस, मैनी वाइस चांसलर हैव लॉस्ट देयर जॉब एंड दे वर अबाउट टू बी अरेस्टेड और वेयर अरेस्टेड, however they got the bail, हमारे कुमाऊं यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर आपको याद होंगे, दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर दीपक पेंटल सिंह, आई थिंक वो ये हुआ कि वो जेल नहीं गए, 4 बजे तक उनकी बेल हो गई थी, वो बात अलग है, पर वो देवर अबाउट। नेक्स्ट केस स्टडी, अगेन एग्जाम्पल वही दूंगा एक वाइस चांसलर साहब का, इन 2014 इट वॉज फाउंड दैट प्रोफेसर अप्पा राव कोडिले, मैं नाम नहीं चाहता, मैं स्लाइड में डिलीट कर देता, आई डोंट नो केयर एनी वे, everything is available in the net. Vice Chancellor of University of Hyderabad was co-author of 3 papers published between 2007 and 2014
these three papers were found plagiarized as per the statement of Professor Podile. उन्होंने क्या कहा अपनी सफाई में? The plagiarized content was a mistake and it won't happen again. Vice Chancellor कहता है कि had it been the case with some assistant professor, वो कहता वो मान जाता. आप बताएं, ऐसा नहीं. इसलिए मैं कहा एडमिनिस्ट्रेटर कुछ कह रहा है तो कोई जरूरी नहीं, भगवान नहीं कि वो सही कह रहा है. देखिए, हमें कागजों में काम करना होता, कागज में जवाब दीजिए, कागज में आदेश कीजिए. हमारे को अगर वाइस चांसलर फोन पे भी कह देते हैं कि हाँ भाई इसका एडमिशन कर देना, सर रिटर्न में भेज दीजिएगा, अवश्य करेंगे सर, बिल्कुल कांट देना है. वी आर हेयर, यू आर आवर बिग बॉस सर, ऑब्वियसली. क्योंकि अगर वो किया, कल के दिन उन पे आ जाएगी, कह रहे कब मैंने कब कहा था, क्या प्रमाण है. ब्लैक एंड व्हाइट पे आपको रखना पड़ेगा. देखिए, कागज सिस्टम में, जिस सिस्टम में हम है, ब्लैक एंड व्हाइट पे ही दुनिया चलती, बाकी नहीं चलती. वर्बली किसने किसको क्या कब कहा कौन जानता, नथिंग. जो नप रहे हैं NH-70 में, NH-घोटाले में, इस घोटे सब वर्बली चल रहा है. बैक डेट में जो वर्बली कहीं दो रहे हैं लोग, क्या. एनीवे, हाउ वन कैन लर्न एकेडमिक राइटिंग, यू नो, इट माइट बी दीज ऑप्शंस. आई हैड टू लर्न एकेडमिक राइटिंग ऑन माय ओन. आई लर्न एकेडमिक राइटिंग व्हेन आई वाज वर्किंग ऑन माय डिसर्टेशन. या तो ऐसा हुआ होगा. एकेडमिक राइटिंग वॉज वेरी मच varying style. According to my professors, I picked up a little something from each professor and worked within graduate school. I adapted little from each professor and compiled it and inculcated in myself. And I am still learning with academic writing is. It seems to change according to journal, colleague and different. You may have any of these answers. It is the time to learn. For generations, we have wrapped academic writing in mystery. मैंने बताया, is there any course which teach student how to write a paper? No course. And we expect after PhD में आते ही वो मशीन बन जाए पेपर बनाने के. हाँ भाई पेपर नहीं बनाया तुमने, हाँ भाई पेपर नहीं बनाया. आप गुरुजी से कोई पूछे, गुरुजी तुमने बनाया था कल पेपर पूछिए भाई. मेरे जैसा शिष्य हो तो मैं तो जरूर पूछूं. अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली कहूं, मेरे तो गुरुजी ऐसे मिले जिन्होंने जो सैकड़ों पेपर लिख रखे थे पहले. खैर एनीवे, पर आज के सिनेरियो में जो मैं बोल रहा हूं कि केवल हम अपने API को सुधारने के लिए दूसरे को प्रेशराइज करें, उसको जिसको पता ही नहीं है, ऐसा करने की गलती भी मत अब नहीं करनी है हमको. या अपने जूनियर स्टाफ को भी बताएं, अपने यंग टीचर्स को भी और बताएं, क्योंकि अगर किसी जल्दबाजी में कुछ गलत छप गया तो फायदे से ज्यादा उसका नुकसान होगा. दिस हैज टू चेंज, यू नो. आवर ट्रबल विद राइटिंग इज नॉट एविडेंस ऑफ आवर अनफिटनेस ऑफ द प्रोफेसर. ऐसा नहीं है कि वी आर अनफिट, मुझे लिखना नहीं आता तो कुछ जरूर नहीं अनफिट है. इट्स नॉट लाइक दैट, सॉरी. इट इज नॉट सम सीक्रेट साइन ऑफ अनवर्थीनेस और इनएप्टीट्यूड. ये हवा भी अपने दिमाग से निकाल दी. इट इज नथिंग टू बी अशेम्ड ऑफ. लेट्स एडमिट एंड आस्क फॉर हेल्प. जैसे डॉक्टर को कोई भी, हमारे को दिक्कत होती है ना थोड़ी सी, देखिए 30-35 तक तो होता है कि आदमी यार ठीक है. जैसे आदमी 40 क्रॉस करता ना, उसके बाद थोड़ी खांसी होती है, तुरंत डॉक्टर पास आता है. तब तो आपको तुरंत डॉक्टर की याद आती है. 40 के बाद होता है, 35-40 तक तो कुछ नहीं चलता है. 40-41 के बाद आदमी को ऐसा लगने लग जाता है कि नहीं, यू विल हैव टू लर्न, यू विल हैव टू बुक. सो यू हैव टू एडमिट, उसे एडमिट करना पड़ेगा चीज़ों. आपको एडमिट करना आना लग जाता है, इतनी मेच्योरिटी आ जाती है कि आप एडमिट करते हैं प्रॉब्लम हो रही है. चाहे चिंता बोले, चाहे एजिंग बोले, देयर मे बी सो मेनी फैक्टर्स, बट इट हैपेंस. वी इग्नोर दैट थिंग फॉर डिकेड्स, बट आफ्टर 40, आफ्टर 35, वी रन फॉर द हेल्प. इट्स टाइम टू लर्न. नॉट इवन द स्टूडेंट बट द सीनियर फैकल्टी मेंबर्स इवन रन अवे फ्रॉम पब्लिशिंग देयर वर्क जस्ट ड्यू टू लैक ऑफ बेसिक नॉलेज एंड कॉन्फिडेंस ऑफ एकेडमिक राइटिंग. एंड वी आर हियर विद द सॉल्यूशन ऑफ एकेडमिक राइटिंग. टुमारो नेवर कम्स. Let's start today. Understanding academic writing. Now we will wrap in key points. देखिए, ऐसा नहीं है बाकि कि मैं देर दो घंटे में आपको academic writing में पारंगत करूँ. ये possible नहीं है, क्योंकि आपका अपना अपना domain है साहब. वो ऐसी चीज़ तो नहीं है, अपना अपना research का domain है, अपनी चीज़ का है. हर एक domain में, in each and every domain, you are the expert of your domain. Only tips can be given that you do this thing and you don't do this kind of thing. But you have to incubate this thing in you, and this is you only who can help yourself. No one can. Reader friendliness first, pehla prime
objective, your prime trait is reader friendly. You have to make it reader friendliness. All are non-natives for academic English. Language ki baar bhool jayegi. देखिए जी एकेडमिक इंग्लिश के लिए सब नॉन नेटिव है. नॉन नेटिव स्पीकर कहा जाता है ना, यू आर नॉन नेटिव स्पीकर. एकेडमिक इंग्लिश के लिए यूएस वाले की भी वही हालत है, ब्रिटिशर्स की भी वही हालत है, भूल जाइए. एकेडमिक राइटिंग इज लाइक ए डिफरेंट कल्चर ऑफ राइटिंग विद इट्स ओन लैंग्वेज. एक आर्टिकल में नाइटिव बुक में पढ़ा था हमने कि इट इज बिकॉज दैट इज द वे इट हैज डेवलप्ड थ्रू सेंचुरीज ऑफ यूज बाय प्रैक्टिशनर्स. फॉर दैट रीजन इट हैज टू बी लर्न. नो वन स्पीक्स और राइट्स एकेडमिक इंग्लिश as the first language. Academic English is a different scenario. You might have seen very fluent English speaker, they can't write papers. No, writing is a different thing. You will have to jump into someone other's brain to write a thing which is good to read, catchy, attractive, effective. You will not write by your brain, you will write by the brain of reader. Then you can write effective. So leave the fear of being non-native speaker. पहली चीज non-native speaker होने का अपने दिमाग में जो हवा आया उसको निकाल. Now first thing, basic requirements, critical reading. First and foremost thing is critical reading. Critical means critical word use कर रहा हूँ, ध्यान दीजिए. मेरे गुरुजी याद आते हैं मुझे, गुलाब सिंह रावत जी, स्वर्गीय गुलाब सिंह रावत जी, जब 12th में फिजिक्स पढ़ा करते थे. और मैं आप वो भी एक चोट करना चाहूंगा कि वी वर 148 देयर इन अवर सेक्शन अच्छा 12 में गवर्नमेंट कॉलेज में 148 हुआ करते थे, छोटी मोटी क्लास नहीं होती थी. और ऐसे हमारे यहाँ 5-6 सेक्शन थे कक्षा 12, तो वो भी दौर था. गवर्नमेंट टीचर पढ़ाया करते, वो बोला करते थे, मुझे याद आती है. तो जब भी वो पढ़ा थ्योरम पढ़ाया करते थे, ही यूज्ड टू हैव अ पॉज थ्योरम पढ़ा रहे थ्योरम के बाद ही यूज्ड टू हैव अ पॉज. देखिए क्या होने वाला है, जरा ध्यान दीजिएगा. उस बात रुक गए, उनका जो स्टाइल था, जो प्रेजेंटेशन का, जो थ्योरम की जो हवा थी ना दिमाग में, वो निकल जाता. वो पिन पॉइंट करके बताते थे. वही जो क्रिस्टल कॉम्प्लेक्स चीज को जो सिंपल बनाना है, उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्रिटिकल रीडिंग. क्रिटिकल मीन्स यू विल हैव टू रीड मैनी सोर्सेस फ्रॉम मैनी सोर्स. एक दो सोर्स को नहीं, मेरे गुरुजी ने इससे पढ़ा था, लाल किताब लेके आते थे, वो लाल डायरी, उसी से मैं पढ़ूंगा. नहीं, हमारे कई प्रोफेसर हमारे भी थे जिनको हमने पढ़ाया. वही मैं स्कूल को एक दिनों को याद करता हूँ. मैं भी तो मैं प्रोफेसर एक थे, अब खैर काफी पहले रिटायर हो गए. तो ही यूज्ड टू हैव ए स्मॉल रेड डायरी इन हिज हैंड. वो कह हमको ये लगता था कि अगर वो छिन गई तो उनको अपनी पेंशन छीनने से ज्यादा कम होगा, अगर हो गई. ही यूज्ड टू यू नो टीच फ्रॉम दैट डायरी ओनली इन एवरी बैच एवरी सेशन. दिस इज नॉट दैट एनवायरनमेंट. क्रिटिकल क्वेश्चनिंग, यू शुड बी एबल टू क्वेश्चन. ऐसा होता है दिमाग में यार ये क्या है, ये समझ नहीं आया कि जब आप ही के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है तो लीडर के दिमाग में तो आएगा. फर्स्ट सेटिस्फाई योरसेल्फ. अपने को पूरी तरह सेटिस्फाई की नहीं आता है, नहीं हम समझ में आ रही कोई चीज, तो हम आपस में ऑथर से आपस में डिस्कस करें. एंड इट्स डोंट बी अफ्रेड और डोंट बी शाय टू डिस्कस अमंग योर स्टूडेंट्स. नो प्रॉब्लम एट ऑल, नथिंग. दे आर बिगेस्ट सोर्स ऑफ लर्निंग. आई लर्न फ्रॉम माई स्टूडेंट्स, दे आर माई गुरु. आई यूज टू स्टडी विद देम, आई यूज टू लर्न विद देम. नो प्रॉब्लम एट ऑल. होता वही है क्वेश्चन, क्योंकि उनके लिए बन रही है ना चीजें. आफ्टर ऑल तो वो पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि उनके दिमाग में क्या चल रहा है ये आपको पता होना. उनका लेवल क्या है, उनके दिमाग के लेवल पे हमको आना है. नाउ अंडरस्टैंडिंग ऑफ जजमेंट अबाउट द मैकेनिज्म ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन. यू मस्ट हैव दैट इफेक्टिव कम्युनिकेशन राइटिंग द थिंग. इन रीडिंग वी जस्ट एब्जॉर्ब दैट और अंडरस्टैंड. बट इन क्रिटिकल रीडिंग वी गो थ्रू ए प्रोसेस ऑफ एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन एंड इवैल्यूएशन. Not just reading a novel. In novel reading, critical reading means when you are reading thing, you must be reading the thing with a pen and paper. वो reading होती है critical reading. Then you are quoting the things. यार this is the problem. This question ये author ये कह रहा है, ये author ये कह रहा है. तब वो चीज निकल के आती है. वो जो आप critically करते हैं, उसको critical होना. And even for yourself paper, if you have written some earlier paper, you must have a critical mind to critically analyze your paper also. In reading, our direction of understanding is towards the direction of the text. While in critical reading, our direction is just opposite, as we try to question every assumption and argument. देखिए, questioning करना कोई बुराई नहीं. जब हम questioning करते हैं, then and only then we make it clear
when the established